छत्तीसगढ़ से राजू, स्वागत है आपका। हेलो। हाँ जी, बोलिए। हाँ मैम, मेरे को वो 8 महीने से कब का प्रॉब्लम है, कब निकलता है? जी, आपकी एज क्या है? 37 है मैम। ठीक है। हाँ देखिए, ये मर्ज़ का इलाज ज़रूर करें, और जिनको भी ये कफ की या छींकों की बीमारी है और खांसी की, इनमें इम्यूनिटी कम होती है और ये वक्त कमज़ोर इम्यूनिटी वालों के लिए अच्छा नहीं है। हर शख्स को अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ानी है, और आपको तो ख़ास तौर पर। तो एक नुस्खा जो बड़ा मशहूर है वो है, देखिए, उन्नाब, अलसी और लिसोड़ा, ये 100 ग्राम लें, और इसमें आप 30 ग्राम अपने किचन में से पीपलें मिलाएं, जो गरम मसालों में होती हैं, लंबी लंबी 1-1.5 इंच की लंबी होती हैं। 30 ग्राम पीपलें मिलाकर 1 चम्मच सुबह खाएं, 1 चम्मच शाम, और गर्म पानी पिएं इसके साथ में। और वैसे भी 5 बार गर्म पानी पूरे दिन में पिएं। खट्टी चीज़ें छोड़ दें, ऐसे 5 महीने करीब में तक खट्टी चीज़ें से परहेज़ करें तो आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।